सर्वर चेंज करवाना है। मैं पबजी को मेरे लिए स्पेशल सर्वर बनाओ। तो तेरी बंदे चार मेरा पुत्र हंसी तुम पागल। ये क्लोज भी लेटा हुआ है। वैसे भी ये क्लोज बंदा मारो। ओ जी जी। ओ ये नेट किने किता? वो नेट बंदा पास में। ਉੱਥੇ ਆਣਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਮਾਰਿਆ। फायर दे रैंडम फायर दे। चल चल। वो लेफ्ट से आ रहा, वो आ रहा, लेफ्ट पे आ गया, लेफ्ट पे आ गया। वैसे पुरानी नॉक है एक तो। जी जी हाथ लगा बॉडी लगी थी। आ जाओ जल्दी, आ जाओ गड्डी च बैठ के आओ, तुसी जल्दी करो। आगे मैं क्या पता नहीं बंदा कहाँ से, शिट बंदा खा गया था मुझे। फिनिश करो इसको। पानी डेट की बॉडी थी। वो ये क्या उठा रही है मैंने यार, हाथ देख। ओके एक मिनट चिल्ली मुझे बता दो। नेगेटिव चल चलो चलिए। वो इधर ही रुकते हैं ना, यहीं पे ऊपर चल, हिल पे चलते हैं यहाँ पे। वो ड्रॉप के पीछे चला गया। लेफ्ट में ले ले चिल्ली मुझे ऊपर। बंदे बंदे वो सामने बंदे। करो मैं। हाँ बस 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 ठीक है, पता लग गया ना। रोक ले रोक ले रोक ले, चाहिए कहीं हाल है मैं कवर च। Watch out! चलो नॉक का। ਇਹ ਹੰਨੋ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਨਾ ਮਾਂ ਦਾ ਪਿਓ, ਇਹ ਖੁਸਰਾ ਭੈਣ ਚੋਦ। वो कितने हैं तू? यस यस। एक नहीं नहीं नहीं। ओए समी कला ना जा, तेन क्या फिर तू कला कला भज के जाना? कौन अकेला जा रहा है? मैं अरे मां हल्दी है ना। ओ मतलब मेरा रैप हो गया बंदा कैसे? यार ये ज्यादती मेरी हेड लगी है उसको M24 बंदा। अंदर है अंदर है अंदर। वो आगे लग गई तेरी फोन चंगा रे। नॉक हो गया। नी जहरीली मौली। कवर में बंदा अंदर। Defend the आ mark. गया। अरे कहना क्या चाहते हो? ओ जी जी बहुत आला चिली। वेल डन जी जी बहुत आला। ਭੈਣ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜ ਗਿਆ। मैं सब जाती कि मौली मौली करके मुझे घुटना में बिठा दिया। ਸਾਰੀ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਦਾ सत्यानाश कर। तू रोटेशन भी एडी नेड़ेओ कर लेनी सी थोड़ी,
वो पतों की निकल गया। 2 बंदे रह गए, मैं लभ रहा। बोलो वो ਅਸੀਂ ਵੀ ਲੱਭਨੇ ਵਾਂ आम बोलती बग्गी पब्लिक। फड़। मैं मरने जा रहा हूँ अपनी बग्गी लेने जा रहा जल्दी जाओ जल्दी जाओ। मैंने रनिंग एक्सपर्ट देनी है आम की जो सभी तक। हूँ। इधर आओ। लो जी फ्यूल खत्म। वेट में बाइक लेके आया। ओके चल। ਉਹ ਲਟਿਆ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਸਰਾ। ओए पागला ओ कुत्तिया। ਉਹ ਬਾਹਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਘਰ ਤੋਂ ਕੈਂਪਰ। ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਕਿੱਥੇ ਲੱਭੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੋਟ। ਭਰਾਵਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ हाथ लाओ वो लोग ਵੱਡਾ finish ਸੱਪ मर गया मर गया। कर। फिर कैसी थी मेरी ड्राइविंग? पनीकिंग भाई इसे आती है। ये आती है बग्गी ऊपर से निकल के चलेगी। Watch out! लेटा होना है मेरे। ओ नहीं ये कहाँ था? ये लेजेंड था कहाँ पे?